Hello children, welcome back to online classes. The thought of the day, education is the most powerful weapon we can use to change the world. So आज हम लोग चैप्टर 5 का पार्ट 3 पढ़ेंगे. टॉपिक है आज हमारा डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेक्स. सबसे पहले हम लोग रिवाइज करते हैं व्हाट इज़ अ नेक्स. नेक्स इज़ द बर्ड्स होम. अब बर्ड्स नेक्स्ट अपना होम क्यों बनाते हैं? दे यूजुअली इसलिए बर्ड्स अपना होम बनाते हैं अपने आप को सेफ रखने के लिए डिफरेंट वेदर से एंड एनिमीज से. ये अपने आप को सिक्योर करने के लिए बनाते हैं. तो कुछ अब ये बर्ड्स अपना घर बनाने के लिए डिफरेंट मटेरियल यूज़ करते हैं. तो मेनली कौन कौन से चीज़ें ज़्यादा यूज़ करते हैं? तो ट्विंग्स मीन्स टहनियाँ, स्ट्रॉ, कॉटन एंड समटाइम्स दे यूज़ फेदर. किसी भी बर्ड्स का अगर फेदर गिरा हुआ है तो वो उसको भी यूज़ करके अपना नेक्स्ट बनाते हैं. तो आज हम लोग पढ़ते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेक्स्ट. डिफरेंट बर्ड्स हैव डिफरेंट नेस्टिंग हैबिट्स. सम बर्ड्स मेक देयर नेस्ट इन स्पेशल वे. डिफरेंट बर्ड्स, जितने भी डिफरेंट बर्ड्स हैं वो सब अपना नेक्स्ट डिफरेंट तरीके से बनाते. जैसे अपना आप घर डिफरेंट डिज़ाइन में बनाते हो ना, उसी तरीके से बर्ड्स भी अपना नेक्स्ट डिफरेंट तरीके से बनाते हैं. जो उनको सेफ़ लगता है, जिस टाइप का उन्हें ज़रूरत होती है उस टाइप की वो नेक्स्ट बनाते हैं. नाउ यू सी, ये बताइए आप लोग कि कौन सा नेक्स्ट है, कौन सा बर्ड्स है? Yes, eagle nests. Eagle nests mostly make their nests huge. बहुत बड़ा सा नेक्स्ट बनाते हैं और जिसको बनाने के लिए ढेर सारे ट्विंग्स की टहनियों की ज़रूरत होती है. बहुत सारी छोटी छोटी लकड़ियों की ज़रूरत होती है और लीव्स की हेल्प से वो अपना नेक्स्ट बनाते हैं. ये अपना नेक्स्ट जो है हाई पीक पे बनाते हैं, ज़्यादा सबसे बड़े ऊंचे पेड़ के ऊपर इसलिए बनाते हैं ताकि ये दूर से जब उड़ते रहें तो अपने नेक्स्ट को देख सकें, नेक्स्ट में रखे हुए एग को देख सकें कि वो सेफ़ है या सेफ़ नहीं है. तो इस तरीके से इनका नेक्स्ट हाई प्लेटफॉर्म पे बनता है. ओके, नेक्स्ट टेलर बर्ड. हैव यू सीन द नेक्स्ट ऑफ अ टेलर बर्ड? क्या आप लोगों ने टेलर बर्ड देखा है? दीज नेक्स्ट कैन बी जनरली सीन हैंगिंग ऑन द ब्रांचेस ऑफ ट्री. द टेलर बर्ड स्टिचेस द लीव्स विद द हेल्प ऑफ इट्स बीक यूजिंग स्मॉल ट्विंग्स एज थ्रेड टू मेक इट्स. टेलर बर्ड क्या करते हैं, एक से दो लीव्स लेकर उनको बीच में से सिल कर देते हैं. सिल कर अपना नेक्स्ट बनाते हैं और वो जो होल होता है उसी होल में अपने एग को सेव करके रखते हैं. यू कैन सी इन दिस पिक्चर. ये देखिए, आप पिक्चर देख रहे हैं ना. इस पिक्चर में 2 से 3 पत्तियों को एकदम सिल दिए हैं. और सिलते कैसे हैं? विद द हेल्प ऑफ बीक. अपनी चोंच की हेल्प से ये अपना सारा काम करते हैं. वैसे टेलर का मतलब आपको पता ही होगा, दर्जी होता है. तो ये एक तरह का दर्जी वाला बर्ड्स है जो अपना नेक्स्ट बहुत ही अच्छे से बना रहे हैं और बहुत ही सुंदर ब्यूटीफुली बनाते हैं. इज इट क्लियर? नेक्स्ट अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे, वीडियो पार्ट 4 में. ओके, बाय बाय, थैंक यू.